अस्सलाम वालेकुम। आज हम आए हैं जी कंटेनर में ये बेसन लगाने। ये देख रहे हैं हमने फाइनल कर दिया है। ये कैसे कैसे हमने लगाया ये पूरा प्रोसेस मैं इस वीडियो में आपको बताने लगा हूँ, ठीक है। ये आप चेक कीजिए, ठीक है। सबसे पहले हम ये बेसन लेंगे, बेसन को दीवार के साथ रख के हम ये निशान लगा रहे हैं, ठीक है। जहाँ पे निशान आएगा वहाँ पे हमने 3 भूसे के रेशे के साथ 3 इंची के रेशे के साथ हमने सुराख करने, ठीक है। नीचे प्लाई होती है, कभी कभार चादर भी होती है लोहे की, तो उसको काटना इतना मुश्किल नहीं होता, ठीक है। ये अब हमने काट लिया है, ठीक है। अब ये जो बेसन का जो सफ़ेद वाला पाइप है जिसको हर्राम मकसला बोलते हैं अरबी में, तो ये मैं रख के चेक कर रहा हूँ, ये ठीक है। तो ये फिक्स आ रहा है, तो ठीक है। अब हम इसको मकसले के साथ लगाने लगे हैं, ठीक है। ये अभी हम इसको मकसले के साथ लगा लेंगे। मकसला कहते हैं जो बेसन वाश बेसन होता है ना, इसको अरबी में मकसला कहते हैं। तो जहाँ पे इसके 2 मिस्मार आएंगे तो वहाँ पे हमने निशान लगा के उसको भी ड्रिल के ज़रिए सुराख कर लिया। इसके लिए ना आपको अलहदा मिस्मार मंगाने पड़ेंगे जो चूड़ी वाले होते हैं, जो स्पेशल बेसन के लिए आते हैं, वो यहाँ पे नहीं लगेंगे, क्यों ये दीवार नहीं है, ये शिंको है, ठीक है। इसके आर पार मिस्मार करके फिर क्या नाम है, बाहर की तरफ से हम बेसन को टाइट करेंगे। ये मैं आपको पूरा तरीका बताता हूँ, ठीक है। ये मैंने यहाँ से डाल दिए, सही है। ये नट बोल्ट है, ठीक है। तो ये अभी मैं बाहर की तरफ इसको लगाने लगा हूँ, ये चेक करें। ये मैंने बाहर की तरफ उनको निकाल दिया है। अब मैं बाहर जाऊँगा, बाहर जाके मैं टाइट करूँगा, ठीक है। अब ये देखें, ये वो दोनों मैंने वाशल का इस्तेमाल भी किया था कि पकड़ अच्छी करे, तो ये मैं उसको टाइट कर रहा हूँ। तो इस तरह ये दोनों हम टाइट करेंगे तो ये अंदर से अच्छी तरह टाइट हो जाएगा, ठीक हो गया। वीडियो अच्छी लगा करे तो लाइक कर दिया करें। अभी हम ये काटने लगे, ये चेक करें। हमने उसको पानी का कनेक्शन देना है। बेसन लगा है अगली साइड पे, ये टैंकी पड़ी हुई है पिछली साइड पे। ये 10 मीटर लंबा कंटेनर है, ठीक है। हमने पाइप कहाँ से लेके आना है, नीचे से पाइप लेके आना है, ऊपर से नहीं लेके आना है। क्यों, ऊपर से लेके जाएंगे तो पानी टैंकी तकरीबन छत से नीचे है, तो पानी वहाँ पे नहीं जाएगा, तो हमने नीचे से लेके जाना है। ये पूरा तरीका आप देखें मैं कैसे कैसे लेके जाऊँगा। ये मैंने पाइप काट दिया है, वहाँ से यहाँ से हम अपना कनेक्शन बनाने लगे। तो ये यहाँ से हम अपना नया कनेक्शन निकालेंगे। अब देखें, ये पाइप आगे की तरफ हम बढ़ाएंगे और दीवार के साथ साथ लेके जाएंगे। देखिए अब दीवार के साथ इस पाइप को हम कैसे ज्वाइंट कर रहे हैं। हमने 3-4 का क्लिप इस्तेमाल किया है, उसके साथ जो हम मिस्मार लगा रहे हैं, जो की लगा रहे हैं, वो शिंको वाले की लगा रहे हैं। उसके आगे रेशा सा बना होता है, वो खुद बहुत जब आप ड्रिल के जरिए दबाएंगे तो वो खुद बहुत सुराख कर देगा। अब ये चीज़ चेक करिए। अब हम कंटेनर के नीचे आ गए, तो ये नीचे नीचे से हम पाइप लेके जा रहे हैं। तो ये चक्कर है। कंटेनर के नीचे गार्डर भी होता है और दूसरी वो लोहे के पाइप भी होते हैं जिसको यहाँ पे बोरी बोला जाता है। हम जहाँ जहाँ पे बोरी है वहाँ वहाँ पे क्लिप लगा रहे हैं। हर बोरी पे नहीं लगा रहे, तो 1-2 बोरी छोड़ के, 1-2 यानी पाइप छोड़ के, तो फिर आगे क्लिप लगा रहे हैं, ठीक है। थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम ये सारे क्लिप लगा दिए। अब ये हमारा काम फाइनल हो गया है। ये फाइनल शेप आपको दिखाने लगे। ये देखिए, ये हमने बेसन लगाया, ठीक है। नीचे से देखिए कैसे फिक्स है, टूटी ये साथ में लगा दी है, सही है। ये चीज़ चेक करें, ठीक है। ये बाहर से हम पाइप लगाए गए, ऊपर जो सफ़ेद कलर की ये सिलिकॉन लगी हुई, वहाँ से जो जहाँ से हमने सुराख किया था वहाँ पे हमने सुराख को बंद किया सिलिकॉन के ज़रिए, ठीक है। ये यहाँ पे भी बेसन के साथ जो खड्डा था वो भी हमने बंद किया है, ठीक है। अब ये चीज़ चेक करिए, अब हम आपको दिखाते हैं खोल के। ये चीज़ चेक करें, माशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगा करे तो लाइक कर दिया करें। आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, ये सारी चीज़ें आपको देख के उम्मीद है फ़ायदा होता होगा। अस्सलाम वालेकुम।